they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ack, now I gotta roll with ice. Cody's brothers, my guys, know that they fly. Hey guys, welcome back to DNA Vlogs. So today I've been trying some stuff. It's with the 2022 Dominar GPS mount on the 2017 and 18. Now this is a 2017 Dominar. I've tried out the first way, which is the easiest, and you guys can all follow it straight way. So let me dive straight into video and show you the stuff. Now let me clarify, this Dominar is not mine, it belongs to a close friend. Mine is a 2019, which has the Explorer kit from Outlook Design. Okay, and I had installed the GPS mount, 2022 GPS mount on my Explorer, so people started asking me if it can be installed on the 17 or not. So if you guys have a stock visor, okay, and the 2017 or 18 Dominar, this is one very quick easy fix. Now I'm not fixing the visor completely, but your visor and your number plate can easily fit here. It is slightly touching the GPS mount over here. You can insert a two-way tape over here and here so that the visor doesn't rattle, okay. And rest, it's a straight mount. I took off the two bolts that come here, stock bolts, and I took two 1-inch long bolts with a washer, put those and the GPS mount and put it inside. Now this is a temporary fix because I forgot the center part. It's at SK Auto Care, so I forgot to get that here today. Second thing, you're not going to be able to mount this point straight away. Now this is the first option that I'm showing you. There's a second option which is a little difficult, but it's also doable. So in this second option, in this first option, this will come and stay here as it is. If you don't want to do anything with it, it's fine. Just have some rubber caps from below and let it touch here. Why the rubber caps or silicone caps? So that these two metal don't hit each other in long run and don't start vibrating, okay? Else this is going to rattle way too high. Now this is the first and easy fix that I told you. Very easy fix. You have to get this one, your stock GPS mount, okay? Now it's quite strong. You can see I can move the whole bike with it, okay? It is that strong just with the two bolts, okay? Second thing I'm going to try in some time, and that time I'll continue the video. So Hindi mein batane ke liye, jiske paas stock visors hai, okay, aur jo bade wale visor rahenge usko to kuch issue hi nahi hai, chote visor rahenge usko aap yahan pe bitha sakte hain, okay. Bithane ke baad ye slight yahan pe touch hoga visor, to yahan pe two way tape wagera kuch to dal dena, ya fir idhar ke tight side pe punch ka ek piece dal dena, so that you know, ये रैटल ना करे, मतलब बजने ना लगे. बाकी मैंने दो स्टॉक्स को निकाल के ये एक इंच के 10 नंबर के बोल्ट अंदर डाल दिए हैं और यहाँ पे रेस्ट कर रहा है ये, ओके. अभी तो वाइब्रेट नहीं कर रहा, मैं छोटा सा ग्राउंड लेके आया, अभी वाइब्रेट नहीं कर रहा है. लॉन्ग रन में वाइब्रेट कर सकता है ये सब लूज़ होने के बाद. तो यहाँ पर आपको रबर के एक कैप टाइप ना इसमें डाल देना है ताकि ये बार बार बजे ना. सेकेंड ऑप्शन है, आप इसको चॉप कर सकते हैं. यू कैन इवन कट दिस ऑफ एंड देन लेट इट रेस्ट ओवर हियर समवेयर. So with this, just this two, it is quite strong, okay. पूरी गाड़ी मैं हिला सकता हूँ इसके इसको पकड़ के. तो ये हो गया फर्स्ट ऑप्शन. सेकेंड ऑप्शन मैं बना के फिर आपको दिखाता हूँ. सो गाइस, दिस इज़ द ऑप्शन टू, ये सेकेंड ऑप्शन है. अब इसमें मैंने क्या किया है, इसको यहाँ पे स्पेसर डाले हैं, ओके. यहाँ पे स्पेसर डाले हैं, चार तकरीबन वॉशर जो होते हैं ना, वो चार वॉशर डाले हैं. तो ये लिफ्ट इसलिए किया है ताकि ये पूरा आगे आ जाए. एक बार जब आगे आ जाएगा तो यहाँ पे मुझे जगह चाहिए थी एक दूसरा क्लैंप बाहर निकालने के, ओके. ये क्लैंप हमने क्या किया, यहाँ से बोल्ट निकाल दिया, यहाँ से क्लैंप निकल गया है बाहर. तो इस क्लैंप को क्यों किया है यहाँ पे से, इसको सपोर्ट देने के लिए. अब ये भी इतना स्ट्रांग हो गया कि आप पूरी गाड़ी हिला सकते हैं, ओके. इट इज़ दैट स्ट्रांग. तो यहाँ से भी एक पट्टी डाल के, ये पट्टी कौन सी आपको वो भी दिखाता हूँ. ये अप्रॉक्सीमेटली 1.5 इंच की लेंथ की, नो ऐसे हाइट में 1.5 इंच है की पट्टी है. और ये एक्चुअली आती है रॉयल इनफील्ड कॉन्टिनेंटल की 650 की, जो यहाँ पे क्लिप ऑन हैंडल बार्स है नीचे, उसकी ये पट्टी है, ओके. तो ये पट्टी मैंने ट्विस्ट की है यहाँ पे, ये स्ट्रेट ऐसे बाहर आ जाती है, ओके. यहाँ से बाहर आती है और यहाँ पर बोल्ट कर दिया उसको मैंने. सेम हमने उसी साइड पे किया है, सेम इस साइड पे भी किया है, ओके. ये पट्टी को ट्विस्ट करके ऐसे बिठा दिया है. अब
आपको अगर ये पट्टी ना मिले तो आप कोई और पट्टी भी ले सकते हैं, एनी अदर पट्टी विल डू ऑफ दिस लेंथ 1.5 इंच एंड उसके बॉटम पे दो बड़े होल्स करने हैं, इतने बड़े होल्स करने हैं कि आपका ये जो बोल्ट है वो उसमें से जाना चाहिए। तो यू हैव टू रिमूव दिस बोल्ट, फिर यहाँ के पट्टी अंदर डाल के पट्टियाँ पे ट्विस्ट करके बेंड करके ये बोल्ट डाल देना एंड देन यहाँ से दूसरा एक बोल्ट डाल के आपके ये जो माउंट है उसको आप कनेक्ट कर देना। यू कैन कनेक्ट विद दैट, पीछे से ऐसा बोल्ट दिख रहा है आपको। ओके, तो आपको पट्टी कितनी मोटी लेनी है, ये इसका पट्टी का थिकनेस। ओके, इस पट्टी का थिकनेस आप जब ये बोल्ट निकालोगे उसके पहले ये जो गैप है, ओके, ये बोल्ट जब निकालोगे उसके पहले जो गैप है उससे पतली होनी चाहिए ये पट्टी। ओके, उससे मोटी नहीं होनी चाहिए बिकॉज ये सस्पेंशन फिर लॉक नहीं होगा। ये बोल्ट यहाँ पे सस्पेंशन को पकड़ के रखता है सो दैट सस्पेंशन डजंट पॉप आउट। अगर इसमें आपने मोटी पट्टी डाल दी, इसको वाइड कर दिया, तो ये सस्पेंशन यहाँ से पॉप आउट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे पतली पट्टी यूज़ करनी है, एकदम पतली भी नहीं, बट ये शायद 1.5 mm की होगी, तो इतनी आपको अंदर डाल के यहाँ से सपोर्ट लेना है। ओके, बीच में गैप है, आपको मैं खोल के दिखाता हूँ बाद में। तो पतली लेनी है, पतली पट्टी शायद आपको यहाँ पे आप बोलोगे कि वाइब्रेट करेगी, वॉबल करेगी, तो उसमें क्या करना है ना, आपका जो टायर ट्यूब्स आते हैं, ओके, उसके अंदर जो ट्यूब रहती है वो ट्यूब का एक पतला सा यू नो एक कॉर्नर कट करके इसके साथ अंदर प्रेस कर देना और फिर बोल्ट डाल देना, तो वो वॉबल नहीं करेगी, वाइब्रेट नहीं करेगी ये जो पट्टी है, दिस पट्टी विल नॉट वॉबल एंड वाइब्रेट। उसके बाद मैच हो जाए, उसके बाद बोल्ट डाल के यहाँ पे फिनिश कर देना। तो करना क्या है आपको, और ये जो बोल्ट है दिस इज़ अप्रॉक्सीमेटली 1.5 इंच डीप एंड फोर वॉशर्स। ये आपको मैं जब डिसमेंटल कर देता हूँ आपको सब पीसेस दिखाता हूँ कि मैंने क्या क्या पीसेस कहाँ पे यूज़ किए, फिर से पूरा एक्सप्लेन करता हूँ। तो और प्लस इस पे अभी आपका स्टॉक वाइजर नहीं फिट होगा बिकॉज ये कुछ ज़्यादा ही बाहर आ गया, ये जो अपना माउंट है GPS माउंट हैज़ कम आउट वे टू मच आउटसाइड, सो योर स्टॉक वाइजर विल नॉट फिट। Even the stock 2022 visor will not fit on this part. Okay, if you have a Ortolog visor or something similar, tabhi aap ye GPS mount kar sakte ho. Otherwise, this GPS mount will not fit on 17-18. Okay, if you have the stock visor, you'll have to remove the stock visor kyunki ye holes aapke match hone wale nahi hai yahan ke. Okay, holes match nahi honge kyunki ye stop karne wala hai. Sab ye hai wo patti jo maine idhar andar dali thi. Okay, usko twist ki thi. और ये अपना स्टॉक बोल्ट है जो कि हम अभी वापस लगा देंगे, इस गाड़ी पर भी नहीं बिठा रही, ये सिर्फ गाड़ी मैंने टेम्परेरी ली थी दोस्त की टू ट्राई आउट हाउ वी कैन फिट। ओके, ये कुछ ऐसे आके बैठ जाएगा, इतना डिस्टेंस रहेगा यहाँ पे। ओके, इफ़ यू वांट यू पुट दी स्पेसर, इतना डिस्टेंस रहना चाहिए यहाँ पे, तभी ये जाके आगे आएगा। अदरवाइज़ ये जब आप नीचे बिठाते हो तो आपने पार्ट वन में देखा रहेगा कि ये पूरा इसके ऊपर क्रॉस ऐसे पट्टी आ रही है, जब ऐसे पट्टी ये पट्टी अगर इधर आ गया, जब ये अपना माउंट जो है GPS माउंट अगर इधर आ गया तो ये आप यहाँ पे ये माउंट नहीं कर पाओगे। ओके, सो दैट इज़ द रीज़न वाई इसको पीछे लेना था, इसलिए हमने यहाँ पे स्पेसर डाले हैं। तो आई होप ऑल दिस पार्ट इज़ क्लियर। तो ये पट्टी एक बार जब इसमें से निकल आएगी बाहर, इसको यहाँ पे मैंने ये 10 नंबर के बोल्ट से, ओके, यहाँ पे ऐसे वॉशर डाल के ऐसे पीछे लॉक नट से लॉक किया था सो दैट इट डजंट फॉल ऑफ। आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये जो है ये लॉक नट है और बीच में वॉशर्स डाले हैं स्पेसिंग के लिए। और ये ऊपर का स्पेसर बनाने के लिए अगर आपको सिंगल पीस में कुछ भी ना मिले तो मैंने ये अप्रॉक्सीमेटली ऐसे चार इतने थिक वॉशर्स डाले थे, दिस मस्ट बी अप्रॉक्सीमेटली 0.75 या फिर नो 1/4 इंच के आसपास ये थिकनेस रहेगा। मेरे पास सब सेम नहीं थे इसलिए मैंने दो मेटल वॉशर्स दो प्लास्टिक वॉशर्स ऐसे करके मैंने स्पेसर बनाया था, ये जो यहाँ पे जाता है वो वाला। ओके, ये वाला तो आप भी सेम इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपको कुछ वन पीस का मिल जाए, यू नो सिंगल पीस में मिल जाए तो आप सिंगल पीस में इतना थिकनेस वाला यूज़ कर सकते हैं। ये थिकनेस आपको यहाँ पे दिख रही है। ओके, आपको फिर से एक्सप्लेन कर दूँ। ओके, ये पट्टी जो हमने ली थी, ओके, दिस वन इस थिनर, ओके, ये गैप से बहुत कम है, इसमें आप रबर पीस डाल के फिर ये डाल सकते हैं, तो ये आपको जगह पे बैठ जाएगी और इट वाइब्रेट नहीं करेगी। ओके, अदरवाइज ये गैप से पट्टी का थिकनेस ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पतला होना चाहिए, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, नहीं तो योर शॉकर विल कम आउट फ्रॉम योर इट विल बी बिकम वेरी डेंजरस। बाय द वे, जो आपको एल्युमिनियम का इतना पूरा वीडियो में दिखा रहेगा, ये मैं सुशांत के पास से ओरिजिनल वाला उठाने भूल गया था,
जो बजाज की तरफ से आता है प्लास्टिक का यहाँ पे पार्ट, तो मैंने टेम्प्रेरी ये इसमें डाले थे, जस्ट आपको पता चले कि हम क्या पार्ट इंस्टॉल कर रहे हैं इसलिए। बट ये यू नो बजाज की तरफ से ये सब नहीं आता। विद दैट सेड, बाइक इज़ नाउ कम्प्लीटली स्टॉक। इट वॉज नॉट, जो फिटिंग मैंने स्टार्टिंग में बताया, इट वॉज नॉट मेंट फॉर दिस बाइक। इस बाइक पे सिर्फ ट्रायल लिया था हमने। एंड अगर आप लोगों को करना है तो ये सब चीज़ें फॉलो कर सकते हो। इफ़ यू गेट स्टक समवेयर तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे पिंग कर सकते हो एंड मुझे क्वेश्चंस पूछ लो। ओके, इसका कुछ ऑर्डर करने वाला नहीं हूँ मैं, इस पर और R&D करने वाला नहीं हूँ। जिनके पास डोमिनार 250 है, आई माइट ट्राई ऑन दैट बाइक। सो उसका अब तक मुझे पता नहीं है बैठेगा कि नहीं बैठेगा। इफ़ आई गेट अ चांस इन फ्यूचर तो उसका वीडियो मैं फ्यूचर में अपलोड करूँगा। ओके, बाकी ये सब ट्रायल आप कर सकते हो। एंड आपको अगर पसंद आ गया हो वीडियो आइडियाज़ तो लाइक कर देना एंड शेयर कर देना वीडियो। क्वेश्चन है तो नीचे पूछ लो। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। सी यू इन अ न्यू वीडियो वेरी सून। We'll be right back.